नमस्कार, दादी माँ के नुस्खे यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे हेल्थ प्रॉब्लम खर्राटों के बारे में। अगर हम बात करें तो 10 में से 7 लोग खर्राटे मारते हैं, जिससे उन्हें खुद को तो प्रॉब्लम होती है, साथ सोने वाले को भी बहुत प्रॉब्लम होती है। और खर्राटे की प्रॉब्लम के लिए बहुत सारे ऐसे कारण हैं जो हमारी डेली लाइफ से ही रिलेटेड हैं। तो आज हम बात करेंगे कि खर्राटों की प्रॉब्लम को कैसे दूर किया जाए 1 चम्मच शहद से। खर्राटों की एक बहुत बड़ी वजह सांस की नली में रुकावट आना है। इसके अलावा खर्राटों की प्रॉब्लम बहुत अन्य कारणों से भी हो सकती है, जैसे कि अगर हम स्ट्रेस लेते हैं या गलत डाइट लेते हैं, नशा करते हैं या बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस के कारण भी खर्राटों की प्रॉब्लम हो सकती है। कुछ सावधानियों और घरेलू उपायों से इनसे हमें राहत मिल सकती है। तो आइए जानिए खर्राटों की प्रॉब्लम दूर करने के 10 आसान घरेलू उपाय। सबसे पहले हम बात करते हैं कि शहद पीना चाहिए। रोज सोने से पहले 1 चम्मच शहद पीने से गले की नसों को आराम मिलता है और खर्राटों की प्रॉब्लम दूर होती है। जब हम सोते हैं तो हमें मोस्टली बाईं करवट लेके सोना चाहिए। अपने सोने की पोजीशन को बदलें। पीठ या पेट के बल सोने की बजाय बाईं करवट लेकर सोने का प्रयास करें। अपना नाक हमेशा साफ रखें। सर्दी जुकाम या फिर नाक में धूल मिट्टी जमा होने से भी सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। सोने से पहले हमेशा नाक साफ करके सोएं, जिससे आपको खर्राटे कम आएंगे। स्मोकिंग छोड़नी पड़ेगी। स्मोकिंग खर्राटों का सबसे बड़ा कारण हो सकती है, इसलिए खर्राटों से बचने के लिए स्मोकिंग छोड़ दीजिए। गर्म पानी पीजिए। रोज़ाना सोने से पहले 1 ग्लास गर्म पानी पीने से सांस की नली खुलती है और हमें खर्राटों से राहत मिलती है। नमक के पानी से गरारे करने चाहिए, जिससे खर्राटों से हमें बहुत ज़्यादा राहत मिल सकती है। नमक मिले गुनगुने पानी से गरारे करने से गले की नसों में होने वाली सूजन ठीक हो सकती है और हमें खर्राटों से राहत मिल सकती है। लहसुन सरसों के तेल से मालिश करें। 2-4 कली लहसुन को सरसों के तेल में डालकर गर्म करें और इस तेल से चेस्ट की मालिश करें, जिससे सांस की रुकावट दूर होती है। साथ ही साथ ठंडी चीज़ें न खाएं। ठंडा पानी पीने या फिर ठंडी चीज़ें खाने से गले की नसें सिकुड़ जाती हैं और खर्राटों का कारण बनती हैं, इसलिए ठंडी चीज़ें खाने से बचें। साथ ही साथ अपना वजन भी कम करें। खर्राटों से बचने के लिए वजन पर कंट्रोल बेहद ज़रूरी है। ज़्यादा वज़न होने से भी आपकी खर्राटों की प्रॉब्लम बढ़ सकती है। बीपी पर कंट्रोल करें। अगर आपका ब्लड प्रेशर सामान्य से अधिक है तो इसके कारण भी आपके खर्राटे बढ़ सकते हैं, इसलिए अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना भी बहुत ज़रूरी है। गर्म पानी की भाप लें। रात को सोने से पहले गर्म पानी में बाम डालकर भाप लेने से सांस की नलियाँ खुल जाती हैं और हमें खर्राटे नहीं आते। बहुत से लोग हैं सीधे पंखे या एसी के सामने सो जाते हैं। पंखे या एसी की हवा अगर आपको सीधी लगेगी तो आपकी सांस की नलियाँ सिकुड़ जाएंगी, इसलिए पंखे या एसी की हवा में सीधे नहीं सोना चाहिए। ये खर्राटे पैदा करती है, आपके खर्राटे बढ़ेंगे, इसलिए आपकी खर्राटों की प्रॉब्लम बढ़ सकती है। तो ये थे खर्राटों की प्रॉब्लम से बचने के उपाय। इन सब को आप अगर अपनी डेली लाइफ में, अपने लाइफस्टाइल में शामिल करेंगे तो आप खर्राटों से बच सकते हैं। इसलिए आप लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे पेज को। हंसते रहिए, हंसाते रहिए, खुश रहिए, आबाद रहिए। धन्यवाद।